ये देखिए, आज की कमाई देखिए। एक, चोरी करने वालों को कौन रोक दो, सकता है। तीन, कितनी चोरी करते हैं ये लोग। लोग चार, पैसे की चोरी करते हैं, यहाँ पर पौधों की चोरी हो रही है। और वो भी भरे मार्केट के अंदर। पाँच, ये देखिए, और देखे हैं ऐसे चोर कहीं। अभी तो लगे हुए हैं। ये देखिए, इतनी सारी कितना माल इकट्ठा किया आज के नाम का।